वेलकम टू ईटाउन न्यूज, जहां आपको मिलेगा डेली डोज ऑफ बॉलीवुड न्यूज, फैशन ट्रेंड्स, टीवी एंड सोशल मीडिया से जुड़े हर अपडेट। अ शो व्हिच गिव्स यू द डेज लो डाउन ऑफ ऑल द बेस्ट हैपनिंग्स इन द वर्ल्ड ऑफ ग्लैमर। तो इंतजार किस बात का, लेट्स टेक अ लुक एट टुडेज हेडलाइंस। क्या वरुण धवन और नताशा दलाल की शादी की तैयारी हो गई है शुरू? क्या है करण जौहर की मैग्नम ओपस तख्त का बजट? सिद्धांत चतुर्वेदी को भरोसा है इंडियन फिल्म्स भी जीत सकती हैं ऑस्कर। Happy Valentine's Day, and could it be better? Because you are on a date with Sara and Karthik Aryan, and we are going to talk about love. What's the best advice you've gotten love from someone on relationships? Stop thinking. Really? Just do it. Just do it. Just go for it. दिल में जो आए आज हो जाए। What about you? Follow your heart, I think. And try not to hear what other people have to say. What's been the most amazing date that you have been on? Like someone's done the most special thing for you? I'm sure there have been many, but what's been one of your best dates or something that someone's ever done for you that's really cool? There have not been very many, firstly. No, that's not the case. I think bought me a very nice Indian outfit. I think, that would be it. Well, what about you? Something that probably someone's done for you, and what's if you've done something for someone which is really romantic? जो मैंने किया होगा वो स्पेशल हमेशा मैं उस चीज़ के पीछे रखता हूँ, चाहे वो बड़ी चीज़ हो चाहे छोटी चीज़ हो। उनको क्या पसंद है, किस चीज़ से स्माइल आएगी, वो चीज़ उनको उस दिन देना, गिफ्ट करना। तो आपने किसी को स्माइल कराया? हाँ। क्या दिया आपने? मैंने मैंने क्या दिया, मैं वो नहीं बताना चाहूँगा ना, लेकिन अच्छा, Someone did something for you? Yeah, मुझे भी सलवार सूट दिया था। Basically सूट देना तो बस basically it's a good deal to give. मेरे भी चेहरे पे smile आ गई थी। Everybody goes through breakups. How do you get over breakups and how did you ever get over get over that? I think that in general it's important to talk about your feelings no matter what it is. Okay. And turn to friends and family always. What about you? What do you think? How do you deal with breakups? I feel it teaches you a lot sometimes. It teaches you, it maybe you become mature. Yeah. And I think that's something you can, agar wo breakup se kuch bure se acha hai, kuch acha lena hai, to ye cheez hoti hai, seekh hoti hai. And I think heartbreak hone pe kuch seekh ke nikalna. Imtiaz sir ki film mein tha na, heartbreak ke baad hi insaan ka artist nikalta hai, asli artist. A true rock star. True rock star nikal gaya. Well said. So you can give the best solution to it, both of you. Her name is Priyangi and she says, getting too much attached with my boyfriend, forgetting about friends and career as well, no social events, party and all of that, unable to stay away from each other for 1 week also. Now it's affecting my workspace. What should we do? I think talk to him and tell him, because only he'll be able to, I think, help you in this case. And you should know for yourself what you want in life. And I think if you tell him straight up that, you know, I'm having a hard time and it's important for me to do this and I don't want to ignore my friends and family and I want to be able to go ahead with work, if it's true love, then he'll understand and support that. If it's not, then run away. Aapko kya lagta hai? I think a relationship can never be suffocating. You shouldn't be with someone जब आपको ऐसा suffocating सा मतलब ऐसा लगता है कि यहाँ रोका है तो यहाँ रुकना पड़ रहा है, ये करना है तो ये, जो नहीं इच्छा है वो नहीं करना चाहिए किसी को, जस्ट बिकॉज आप एक रिलेशनशिप में हो तो उनको पसंद है उसके लिए आप वो चीज़ कर रहे हो। यू शुड बी फ्री एंड यू शुड एक्चुअली
you know, be happy together, rather than having those complaints. Yeah. You know, when you have complaints in a relationship, there's something really wrong going on in that relationship. Yeah. And you need to talk it out. You need to sort it. If it doesn't get, you know, sorted, so I think then... You're better off. You're better alone, I think. So, we want to shout out to Priyangi for this and tell her that... Baat kijiye aur solve kijiye. Shushmit Chakrabarti says, I like this girl I see who passes my house every day and she smiles back every time we had a meet cute. Like in the movie or a holiday. Meet cute? Meet cute is when the girl and boy meet. Cutely. Yeah, in films. They call it meet cute. Like how you all also meet, I'm sure, cutely. Huh. Like, you know. Cute meet. Cute meet. Yeah, so they call it meet cute in films. Okay. But never got the courage to say anything or profess my feelings for her. Any advice, Sarah? By the way, you're my favorite, is what Sushmit is saying. Oh. How sweet, Sushmit. Life is short, don't waste time. Go and tell her how you feel. What about you? Coming from a guy's perspective here, he sort of doesn't feel comfortable to go and tell her. Mm. How do you think he should go for it? All I can say is that he should definitely talk to her. He should definitely speak to her. I think hum log hamesha koi bhi relationship mein, chahe wo breakup ke time ki bari ho, chahe wo relationship mein jaane ki bari ho, kabhi bhi baat karne se katraate hain. Wo ek first move jo hota hai, wo bahut zaruri hota hai. Wo first move kaun karega, kaun nahi karega, usi mein hum atak jate hain. Aur usi mein sari problems create ho jati hain. To Sushmit, mere bhai, jao aur baat karo, smile ke saath lekin. The best advice. And the last thing is, Anurag Sinha says, my girlfriend is a bit angry with me nowadays. She says she will talk but after a few days, but she hasn't. What should I do to make her happy? Bahut wide spectrum hai actually. Isme ye nahi pata. You don't know why. Haan, pata chala kuch reason ho. Pata chala. Pata chala wo bhi hume kuch bhej rahe hai yahan pe sawal. Ki ye kiya tha. Isliye. I think most people just want to see that you care, you know. And I think that you should forget egos in relationships. That's important. So if she said that she'll reach out and she isn't and you really want to, then just call her and tell her that. I think you it's usually simpler than it seems, I think. Yeah. Ah. Anurag Singh. Anurag Sinha. I think Anurag ko sorry bol dena chahiye. Simple. Simple सी बात है, sorry बोल दे और सब solve हो जाएगा. वो wait कर रही है sorry बोलने का, तुम sorry बोल नहीं रहे हो. बस तुम wait कर रहे हो कि जब उन्होंने बोला कि वो call करेगी. आपने बोला कि मैं call कर रहा हूँ. लेकिन किसी की गलती हो, चाहे उनकी गलती क्यों ना हो यार, बोल दो sorry, बोल दो, खत्म कर. I think a very, very simple. Call her and say, haan main galat. Haan main galat. Nice, well nice done. I must say, thank you so much. That's the end of it. I'm so sorry. We had a lot of questions, but we're running out of time. But this is also to prove that when you do an Imtiaz Ali film, you do come out wiser in love. Am I right, guys? Yes, yes, yes. We think so. We hope so. We hope so. Happy, happy Valentine's Day to all of you. And happy Valentine's Day. Please go watch our film now showing Valentine's Day. क्या वरुण धवन और नताशा दलाल की शादी की तैयारी हो गई है शुरू? क्या रिसेंटली नताशा दलाल के घर हुई पार्टी में हुआ नताशा और वरुण का रोका? वेल, वरुण धवन और नताशा दलाल की रोका सेरेमनी की न्यूज सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा बस क्रिएट कर रही है और उसकी एक बड़ी वजह है ये पिक्चर्स. के डैड डेविड धवन और उनकी मॉम करुणा धवन को स्पॉट किया गया नताशा दलाल के घर पर और उनके पिक्चर्स के आने के बाद स्पेक्युलेशंस शुरू हो गई कि नताशा के डैड के बर्थडे के स्पेशल मौके पर वरुण धवन और नताशा दलाल की रोका सेरेमनी हुई है. लेकिन अब वरुण धवन ने एक ट्वीट करके इस न्यूज पर क्लैरिफिकेशन दिया है. वरुण धवन ने कहा है, हे गाइस, बिफोर यू लेट योर इमेजिनेशन रन वाइल्ड, इट वाज अ बर्थडे पार्टी, वांटेड टू क्लैरिफाई बिफोर एनी फॉल्स न्यूज इज स्प्रेड, चीयर्स. वेल, वरुण
कैप्टन धवन की इस ट्वीट से साफ है, ये मौका था नताशा दलाल के डैड के बर्थडे का, जहां वरुण धवन की पूरी फैमिली इस खुशी के मौके में शामिल होने पहुंची थी। और जब पापराज़ी ने डेविड धवन और करुणा धवन को नताशा दलाल के घर पर स्पॉट किया, तो पापराज़ी रिक्वेस्टेड फॉर अ पिक्चर एंड दे हैप्पीली अग्रीड। वैसे डेविड धवन पहले ही क्लियर कर चुके हैं कि वरुण धवन की पसंद ही उनकी फैमिली की पसंद है, और जैसा कि हर कोई जानता है, वरुण धवन और नताशा दलाल चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं। इनके रिलेशनशिप के बारे में दोनों की फैमिलीज को पता है एंड दे आर हैप्पी फॉर देम। वैसे लास्ट ईयर से ही वरुण और नताशा की शादी की न्यूज सामने आ रही है, और ईयर 2020 में ही इनकी शादी होगी ये भी कहा जा रहा है। अब जबकि वरुण धवन नताशा दलाल के साथ साथ उनकी फैमिली भी इस शादी के लिए तैयार है, ऐसे में अगर 2020 में इनकी शादी की न्यूज आ जाए तो कुछ हैरानी नहीं होगी। वैसे वरुण धवन और नताशा दलाल अपने रिलेशनशिप को लेकर काफी ओपन हो गए हैं। पिछले कुछ समय में इन्हें कई बार एक साथ पब्लिक इवेंट्स पर स्पॉट किया गया है, चाहे वो स्विट्जरलैंड में छुट्टी मनाने की बात हो या फिर बॉलीवुड के किसी मैरिज सेरेमनी को अटेंड करने की बात। वरुण धवन और नताशा दलाल अपने रिलेशनशिप को लेकर हो गए हैं काफी ज्यादा ओपन। सालों में शायद हम भी भारत को ले जाएंगे और भारत का नाम रोशन करेंगे। अवार्ड की डेफिनेशन प्यार है, मोहब्बत है, आवाम की आवाज़ है। पहले दिन जब गया तो सैफ सर बगल में ही खड़े थे, मैं पहचान ही नहीं पाया। बहुत अलग लगता है जब आप बचपन से आप देख रहे हैं इन लोगों को और फिर उनके साथ कंधे से कंधा मिला काम करने का मौका मिलता है। सिद्धांत चतुर्वेदी को भरोसा है इंडियन फिल्म्स भी जीत सकती हैं ऑस्कर। कुछ अलग हो रहा है, कुछ चेंज हो रहा है, तो अब कुछ सालों में शायद हम भी भारत को ले जाएंगे और भारत का नाम रोशन करेंगे। सिद्धांत की पहली फिल्म गली बॉय को इंडिया की तरफ से इस प्रेस्टीजियस अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन इस फिल्म की जर्नी कुछ खास नहीं रही। और अब जबकि साउथ कोरियन फिल्म पैरासाइट को इस साल बेस्ट पिक्चर और बेस्ट फॉरेन फिल्म का अवार्ड मिला है, सिद्धांत चतुर्वेदी होपफुल है कि इंडियन फिल्म को भी फ्यूचर में मिल सकता है ये अवार्ड। बहुत अच्छी फिल्म है और पहली बार हुआ है एक साउथ कोरियन फिल्म जीती है और हिस्ट्री क्रिएट हुई है। मैं देख रहा था उसका, इनफैक्ट लाइव देख रहा था, मैं सुबह 7 बजे में शूट कर रहा था, और बहुत ही प्राउड मोमेंट है ये सबके लिए कि कुछ अलग हो रहा है, कुछ चेंज हो रहा है, तो अब कुछ सालों में शायद हम भी भारत को ले जाएंगे और भारत का नाम रोशन करेंगे। वैसे ये मौका था एक अवार्ड नाइट की अनाउंसमेंट का, और यहाँ सिद्धांत ने बताया आखिर अवार्ड्स उनके लिए कितने इम्पोर्टेंट हैं। अवार्ड की डेफिनेशन प्यार है, मोहब्बत है, आवाम की आवाज़ है, और क्या है बस, और उससे ज़्यादा तो कुछ है नहीं। एक जब लोग आपके काम को सराहते हैं, आपको प्यार देते हैं और उस प्यार को लेके आप और मेहनत करते हैं, तो मेरे लिए काफ़ी बस वही चीज़ है। वो अवार्ड देख के सुबह उठूंगा मैं तो ऐसा लगे कि यार अभी और मेहनत करनी है, अभी और आगे बढ़ना है, अभी और चीरफाड़ आर्टिस्ट बनना है। सिद्धांत चतुर्वेदी गली बॉय के बाद फिल्म बंटी और बबली के सीक्वल में काम कर रहे हैं, और इस मीडिया इंटरेक्शन के दौरान उन्होंने बताया कैसे वो फिल्म के सेट पर सैफ अली खान को पहचान नहीं पाए क्योंकि वो थे इन डिसगाइज। एक तो वो लोग ऐसे गेटअप में हैं इस फिल्म में, क्योंकि बंटी बबली हैं, हम ऐसे गेटअप में, वो ऐसे गेटअप में, कि एक दूसरे को पहचानना ही मुश्किल हो जाता है। तो मैं पहले दिन जब गया तो सैफ सर बगल में ही खड़े थे, मैं पहचान ही नहीं पाया, और मैंने बस 2 दिन पहले तानाजी देखी थी, तो मैं तो ऐसे था कि सैफ सर से मिलूंगा, क्या फिल्म है, इतना मज़ा आया देख के, लेकिन पहचान में ही नहीं आया। तो मैं रानी मैम भी पहचान में नहीं आ रही है, फिर मुझे मैंने बोला यार ये लोग हैं कहाँ, बोले सैफ सर बगल में खड़े हैं तुम्हारे यार, तो मैंने बोला अरे सैफ सर सर सर, तो काफ़ी मतलब बहुत वार्म है वो लोग, बहुत ही मतलब हम जैसे नए एक्टर्स आ रहे हैं तो उनको काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है ऐसे ये जो इतने बड़े कलाकार हैं इनको देख के, तो उनके साथ काफ़ी मज़ा आ रहा है काम करने में। बहुत हंसी मजाक तो हो ही रहा है मगर बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है इनसे। सिद्धांत चतुर्वेदी ने यहाँ ये भी रिवील किया कि वो बंटी और बबली के सेट पर एंजॉय कर रहे हैं टाइम विद रानी मुखर्जी एंड सैफ अली खान, क्योंकि ये दोनों स्टार्स हैं सुपर हम्बल। बहुत मजा आ रहा है, सैफ सर रानी मैम दोनों से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, और बहुत ही प्यारे एक्टर, मैं बहुत बड़ा फैन था उनका, हम तुम तारा रमपम, तो अब उनके साथ मतलब बहुत अलग लगता है जब आप बचपन से आप देख रहे हैं इन लोगों को और फिर उनके साथ कंधे से कंधा मिला काम करने का मौका मिलता है,
वो क्यों देते हैं, आप डायलॉग्स बोलते हैं, और बहुत मज़ा आ रहा है. बहुत ही फनी फिल्म है, फैमिली एंटरटेनर है, और मैं वेट नहीं कर सकता कि आप लोग जल्द से जल्द दिखाऊं मैं. और शूट जैसे ही खत्म होगा, फिल्म अभी रिलीज होने वाली है, उसका डेट्स अभी अनाउंस होंगे, और बहुत एक्साइटेड हूं. फिल्म सिद्धांत ने अपनी पहली ही फिल्म से लोगों के दिल में एक होप जगा दी है, एंड ऑडियंस को उनसे है बिग एक्सपेक्टेशंस. जौहर ने अपनी मच टॉक्ड अबाउट एम्बिशियस फिल्म तख्त का बजट किया फाइनल. करण जौहर इस फिल्म को बनाएंगे इन मोर देन 250 करोड़ रुपीस. जी हां, करण जौहर ने अपनी इस फिल्म में 250 करोड़ रुपीस खर्च करने का फैसला किया है, जो अब तक धर्मा प्रोडक्शंस में बनी किसी भी फिल्म का सबसे ज्यादा बजट है. सोर्सेस का कहना है कि करण पिछले साल से ही इस फिल्म के बजट पर काम कर रहे हैं. पूरी धर्मा प्रोडक्शंस की टीम करण जौहर के इस सपने को सच करने में लगी हुई है, और अब जबकि फिल्म की कास्ट, लोकेशन, शूट और पोस्ट प्रोडक्शन के खर्च को काउंट किया गया है, तो पता चला है कि 250 करोड़ रुपीस से ज्यादा इस फिल्म में करण जौहर को इन्वेस्ट करने होंगे. सोर्सेस का कहना है कि फिल्म के एक्टर्स अनिल कपूर, रणवीर सिंह, विक्की कौशल, करीना कपूर खान, आलिया भट्ट और भूमि पेडनेकर इस फिल्म के लिए पे कट लेने के लिए तैयार थे, लेकिन करण जौहर ने फैसला किया कि इन एक्टर्स को उनके मार्केट प्राइस पे ही पे करेंगे. सोर्सेस का कहना है एवरी स्टार अनिल कपूर, करीना कपूर खान, रणवीर सिंह, आलिया भट्ट, भूमि पेडनेकर एंड विक्की कौशल is being paid his or her market price. They'd have happily taken a cut for Karan's sake, but Karan insisted on paying them their market price. यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि करण जौहर की एक और मैग्नम ओपस फिल्म ब्रह्मास्त्र के भी बजट की चर्चा पिछले काफी समय से चल रही है. खास तौर पर फिल्म की रिलीज डेट बार बार डिले होने की वजह से इस फिल्म का बजट काफी बढ़ गया है, लेकिन सोर्सेस का कहना है फिर भी ब्रह्मास्त्र का बजट तख्त से कम ही है. वैसे तख्त की शूटिंग मार्च से शुरू होने वाली है. फिल्म के हर एक एक्टर ने करण जौहर को पहले से ही अपने सारे डेट्स दे दिए हैं, और अब फिल्म की पूरी टीम इंक्लूडिंग करण जौहर होप कर रहे हैं कि वक्त पर इस फिल्म की शूटिंग और पोस्ट प्रोडक्शन को पूरा कर लिया जाए, नहीं तो फिल्म का बजट और भी बढ़ सकता है. Well, ये करण की लाइफ की सबसे एम्बिशियस फिल्म है, और इस फिल्म को सक्सेसफुल बनाने में वो नहीं छोड़ना चाहते कोई भी कसर. कमिंग अप ऑन द शो, फैशन इंडस्ट्री के एक प्रोमिनेंट स्टार वेंडल रॉड्रिक्स का हुआ निधन. फैशन डिजाइनर और एनवायरमेंटल राइट्स एक्टिविस्ट वेंडल रॉड्रिक अब इस दुनिया में नहीं रहे. वेंसडे इवनिंग गोवा में उनका निधन हो गया. Passing of Wendell Rodrigues. It's a untimely and a tragic loss for the Indian fashion industry on the whole. He was a wonderful designer and a great modernist. His resort chic look was something which was a real pioneering idea when he first launched it. And he's been so instrumental in supporting young design and young designers over the many years that, you know, he's been a part of the industry. He's also discovered some of the most famous and talented models and, you know, fresh talents in the industry. वेंडल रॉड्रिक्स पिछले कुछ समय से बीमार थे, और कुछ साल पहले उन्होंने अपने डिजाइनिंग लेबल को अपने प्रोडेजे शूलिन फर्नांडिस को हैंडओवर करने के बाद वो अपने प्राइवेट प्रोजेक्ट्स इंक्लूडिंग हिज म्यूजियम एंड बुक राइटिंग पर फोकस कर रहे थे. Mm-hmm.
was always very warm and very candid with his feedback whenever we've met over the years, whether at Fashion Week or otherwise. And this loss, while he was so fruitful in his career and still working on a, you know, Goan costume museum, is untimely, is tragic and truly heartbreaking for not only, you know, all designers, but the fashion industry as a whole. And we offer our condolences to his loved ones at this point. Wendell India hi nahi, abroad fashion industry mein bhi ek jaane maane celebrity the aur fashion industry mein unke contribution ke liye unhe Padma Shri Award se bhi honor kiya gaya tha. Outspoken on several issues, including the rights for the LGBTQ community, and he was among the first Indians who came out openly as gay in the early 2000s. Recently, Wendell Rodrigues ne Priyanka Chopra Jonas ke Grammy outfit par apne views share kiye the, jiske liye unhe criticize bhi kiya gaya tha. Lekin phir unhone ek statement issue karke clarify kiya that he was not body shaming her and it was more dress shaming than body shaming. Wendell Rodrigues ka funeral Thursday afternoon ko Goa mein hoga. Get it.